हेलो फ्रेंड्स, ललित टेक्निकल एक्सपेरिमेंट में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको 12.8 वोल्टेज का 18 एम्पियर में लिथियम फॉस्फेट बैटरी पर रिपेयर करके दिखाने वाले हैं। देखते हैं कि रिपेयर होता है कि नहीं। तो दोस्तों बिना देरी के इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर कितनी बैटरियाँ हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने इसको ओपन कर लिया है और इसके अंदर देख सकते हैं BMS लगा हुआ है, जिससे इसकी जो बैटरी हो ओवरचार्ज ना हो और शॉर्ट सर्किट भी ना हो, इसलिए इसमें BMS लगाया रहता है। तो दोस्तों ये इसमें आउटपुट बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले आपको चेक करा कर दिखाऊंगा इसका आउटपुट। तो ये रही बैटरी और ये रहे इसके वायर, यहाँ पर रेड एंड ब्लैक वायर है, यहाँ पर से आपको आउटपुट मिलता है इसमें। तो देखते हैं गाइस कितना वोल्टेज बन रहा है इस समय। तो मल्टीमीटर को मैंने लगा लिया है, 20 वोल्टेज में इसको सेट कर लिया है और देख सकते हैं दोस्तों 0.16 वोल्टेज, लगभग 0 वोल्टेज बन रही है, मतलब कोई भी वोल्टेज नहीं बन रही है। सबसे पहले आपको इसकी जो बैटरियाँ हैं इनको एक एक करके आपको चेक करना होगा। दोस्तों देख सकते हैं 3 बैटरियाँ जो है पैरेलल में लगी हुई हैं, उसके बाद इनको सीरीज किया हुआ है 4 बैटरी के साथ। सिंगल बैटरी वोल्टेज 3.2 वोल्टेज होता है, फुल चार्ज में 3.6 वोल्टेज तक जाती है और एक बैटरी 6000 mAh की है, मतलब 6 एम्पियर की एक बैटरी है। तो मल्टीमीटर से पहले इसकी वोल्टेज चेक करनी होगी हमको। तो ये रहा दोस्तों मल्टीमीटर और इस प्रकार से लगाते हैं। 3 बैटरियाँ इसमें पैरेलल में लगी हुई हैं। तो 2.2 वोल्टेज जो कि अभी बिल्कुल चार्ज नहीं है, इसमें बिल्कुल डिस्चार्ज बैटरी हो रखी है। और अगला जो पैरेलल का अगला सेकंड वाला है, तो दोस्तों देख सकते हैं इसमें कितनी वोल्टेज है, 1 मिनट। तो दोस्तों 3.8 वोल्टेज इस प्रकार से देख सकते हैं, 3.8 वोल्टेज है इसमें, लगभग सही चार्ज है। और इसकी अगली वोल्टेज है 2.9 वोल्टेज जो कि बिल्कुल डिस्चार्ज हो रखी है, देख सकते हैं 2.9 वोल्टेज। और जो अगला है 2.5 वोल्टेज, तो इसमें बैटरियाँ डिस्चार्ज हो रखी हैं। तो एक एक करके आपको BMS में भी चेक करना होगा कुछ इस प्रकार से। और BMS आउटपुट नहीं देने का कारण है कि BMS हमारा यहाँ पर ख़राब हो चुका है, तभी BMS आउटपुट नहीं दे रहा है, क्योंकि कुछ ना कुछ आउटपुट तो देना ही चाहिए, क्योंकि बैटरियों में हल्का फुल्का चार्ज है। तो देख सकते हैं गाइस इसकी जो एंडिंग पॉइंट है, स्टार्टिंग पॉइंट में प्लस माइनस में आपको फुल वोल्टेज देखने को मिल रही होंगी। इस प्रकार से देख सकते हैं 11.71 वोल्टेज लगभग इसमें वोल्टेज बन रही है, लेकिन आउटपुट वोल्टेज बिल्कुल ही 0 है। तो इसका अर्थ है हमारा BMS बिल्कुल ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों इसको हमें खोल लेना होगा सबसे पहले। दोस्तों ये रहा BMS जो कि 4S का है और इसमें देख सकते हैं जो यहाँ पर रेजिस्टेंस लगी हुई थी R010 करके 0 कुछ ओम की होती है रेजिस्टेंस। ये रेजिस्टेंस ख़राब हो चुकी थी, मैंने यहाँ पर इसको शॉर्टेज कर लिया है एक वायर के थ्रू। तो अब इसको लगा कर देखते हैं। बाकी आईसियाँ ख़राब हो गई तो वो रिपेयर नहीं हो सकती हैं, आपको पूरा BMS ही चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसको फटाफट से लगा लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं 11.66 वोल्टेज आने लग गई है यहाँ पर। अब देख सकते हैं वोल्टेज आने लग गई है। अब वोल्टेज आने का कारण यही है, मैंने यहाँ पर डायरेक्टली यहाँ पर जंपर कर दिया है। इस प्रकार से देख सकते हैं पॉजिटिव वाले में जंपर करके हमने इसको बना दिया है, लेकिन ये सही एक मेथड नहीं है इसका। आपको यहाँ पर पूरा जो BMS है उसको ही चेंज करना पड़ेगा, तो तभी ये सही ढंग से वर्क करेगी। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस प्रकार से आप हल्का फुल्का इसको रिपेयर करना सीख सकते हैं और अगर आपको इमरजेंसी में इसको बनाना है तो बना सकते हैं, लेकिन ये सही मेथड नहीं है। आप इसको सही BMS का यूज करके ही बनाएं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो देखने के लिए। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।